ਲੁਧਿਆਣਾ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ ਹਨ। ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਐਸਿਮਟੋਮੈਟਿਕ ਸੀਗੇ ਐਂਡ ਤਕਰੀਬਨ 15 ਦਿਨ 16 ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਧੀਰੇ ਧੀਰੇ ਕਰਕੇ ਰਿਕਵਰ ਹੋ ਰਹੇ ਹਨ। ਹਾਲ ਦੀ ਘੜੀ ਵੀ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਡੇ 30 ਦੇ ਕਰੀਬ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹਨ। ਉਹ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੋਸਪਿਟਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੈੱਕਅਪ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਮ ਆਈਸੋਲੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ DMC ਦੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਰਾਜੇਸ਼ ਮਹਾਜਨ ਜੋ ਕਿ ਕੋਰੋਨਾ ਦੇ ਮਾਹਿਰ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਡਾਕਟਰਸ ਕੋਰੋਨਾ ਤੋਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੋਮ ਆਈਸੋਲੇਟ ਰਹੋ, ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੋ ਅਤੇ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਹੋਮ ਆਈਸੋਲੇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕਿਹੜੀ ਦਵਾਈਆਂ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਕੀ ਪ੍ਰੀਕੋਸ਼ਨਸ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ? ਨਮਸਕਾਰ ਸਰ। ਸਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਪਹਿਲਾਂ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੁੰਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 3 ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਏਸਿਮਟੋਮੈਟਿਕ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੰਟੈਕਟ ਹੋਇਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਵਾਹ ਪਿਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਦੂਸਰਾ ਮਰੀਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਸਿਮਟਮਸ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਗਲਾ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ, ਬੁਖਾਰ ਹੋਇਆ, ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਬੁਖਾਰ ਹੈ, ਜਾਂ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ ਅਤੇ ਕੋਰੋਨਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਮਰੀਜ਼ ਘਰ ਜਾਣ ਯੋਗਾ ਹੈ, ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਇਹ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਰੀਜ਼ ਕੋਈ ਵੀ ਅੰਡਰਲਾਈਨ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ, ਸ਼ੂਗਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਉਹ ਦੂਸਰੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲੜਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਘਟਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਘਰ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਜਿਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ੂਗਰ, ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹਾਰਟ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਹੈ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਜਾਂ ਲਿਵਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਡਾਕਟਰੀ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਾ ਕੇ ਅਤੇ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਏਸਿਮਟੋਮੈਟਿਕ ਹੈ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਘਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੀ ਚੀਜ਼ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜੇ ਹੀ ਲੱਛਣ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਇਮੀਡੀਏਟ ਮੈਡੀਕਲ ਹੈਲਪ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਘਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਹ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਹ ਤੇਜ਼ੀ ਨਾਲ ਆਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਛਾਤੀ 'ਤੇ ਭਾਰਾਪਨ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਛਾਤੀ 'ਤੇ ਘੁੱਟਣ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੁਲਿਸ ਮਹਿਕਮੇ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਲਸ ਆਕਸੀਮੀਟਰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਸੈਚੂਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਮਈਅਰ ਕਰਦੇ ਹੋ 95% ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਸਰੀਰ 'ਚ ਕੋਈ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਚੱਕਰ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਉਲਟੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ, ਤਾਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਹਸਪਤਾਲ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਣਾ। ਘਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਕ ਕਿੱਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋੜੀਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਪਰਲੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਕੇਅਰ ਟੇਕਰ ਘਰ 'ਚ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਅਤੇ ਹਸਪਤਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਸਕੇ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੋੜਵੰਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰ ਸਕਣ ਅਤੇ ਜੇ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕੇ। ਘਰ ਜਾਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੈਪਰੇਟ ਕਮਰਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਰਹਿਣਾ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਟੈਚ ਬਾਥਰੂਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਤਣਯੋਗ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਰਤਣਾ ਚਾਹੋਗੇ। ਕੁਝ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵਰਤਣੀਆਂ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਪਲਸ ਆਕਸੀਮੀਟਰ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਘਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇਹ ਹਦਾਇਤ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਕਿ 3 ਤੋਂ 4 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਪਲਸ ਆਕਸੀਮੀਟਰੀ ਦੇਖਣੀ ਹੈ। ਪਲਸ ਆਕਸੀਮੀਟਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਔਨ ਕਰਕੇ ਲਗਾਓ ਅਤੇ ਸੈਚੂਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਇਹਦੇ 'ਚ 2 ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਦਿਲ ਦੀ ਧੜਕਣ, ਦੂਸਰੀ ਆਕਸੀਜਨ ਕਿੰਨੀ ਹੈ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਮੋਨੀਟਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤਾਂ ਆਕਸੀਜਨ 95% ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਕਰਨ 'ਤੇ। ਦੂਸਰਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 6 ਮਿੰਟ ਚੱਲਣਾ, 6 ਮਿੰਟ ਚੱਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਕਸੀਜਨ ਇੰਨੀ ਹੀ ਰਹਿਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਘਟਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ। ਜੇ ਘੱਟ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਫੇਫੜੇ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਥਰਮਾਮੀਟਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਹਰ 6-6 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਬੁਖਾਰ ਦੇਖੋ। ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਖਾਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਆਪਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਣਾ। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਵੇਰੇ 99 ਤੱਕ ਬੁਖਾਰ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਸ਼ਾਮੀ 99.9 ਤੱਕ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਪਰ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਇਮੀਡੀਏਟਲੀ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਾਣਾ।
अपनी सेहत का अपनिया जिहड़ियां नॉर्मल हाइजीन है जिहड़ा भी अपना साफ सफाई का तरीका है वह प्रॉपर रखो। कुछ चीज़ा कहने कि हाँ भी अपना स्टीमर यूज करो जिदे अपना स्टीम लै सकते हो। तुहानू योगा मैट प्रोवाइड किया गया है, इहदा बेसिक मकसद है कि तुसी अपने आप नू जो कमरे च बैठे हो तो यह नहीं है कि अपना सोशल मीडिया से ही बैठे रहना है तो खबरें सुनदियां रहना कि कोरोना नाल ये हो गया वो हो गया। तुसी अपना योगा या मैडिटेशन करके अपने मन की शांति उहदे वास्ते भी ये चीज़ा कर सकते हो। तीसरी चीज़ है हैंड सैनिटाइजर। मेरी एक सब नू गुजारिश रहेगी कि हैंड सैनिटाइजर तुसी एमरजेंसी यूज़ करो जदों घर च हैगे हो ते अपना बार बार जदों भी किसी चीज़ को टच करते हो या कुछ खाते पीते हो या अपनी कोई भी केयर करते हो तो उहदे च अपने हाथ साबण ते पानी दे नाल 40 सैकेंड वास्ते घट तो घट वॉश करने हैं। इन बिटवीन जदों कभी किसी चीज़ को तुसी वॉशरूम में तुहाडे नहीं असैसेबल हैगे तो उस टाइम तुसी सैनिटाइजर यूज कर सकते हो। उहदे नाल ही जिहड़ा ये एक उन्होंने तुहानू 3-ply सर्जिकल मास्क प्रोवाइड किए गए हैं। 3-ply सर्जिकल मास्क नू इस्तेमाल करन दी जिहड़ा एक प्रॉपर टेक्नीक हैगी है जिहड़ी कि इस्तेमाल करनी चाहिए है। 3-ply मास्क जदों भी लगाना है, मैं एक बार ये तुहानू लगा के दिखा दिंदा ताकि तुहानू ये आइडिया रहेगा। 3-ply मास्क लगाउण तों पहलां तुसीं जदों भी मास्क नू टच करना है अपने हाथ सैनिटाइजर या सोप एंड वाटर नाल वॉश करने हैं। उस तो बाद मास्क नू तुहाडा फेस ते नोज़ दोनों चीज़ां कवर होणगियां ते इहनू उपर तक अपना यूज़ करना है। इहदे उपर एक क्लिप है जिहनू कि तुसीं अपना उपर दबा के पूरी तरह टाइट कर लेना है। इस तो बाद जदों मास्क इस्तेमाल करना है उस तो बाद अपने हाथ जरूर तुसीं सैनिटाइजर या सोप एंड वाटर दे नाल वॉश करना है। ये मास्क नू तुसीं 6-8 घंटे वास्ते वरत सकते हो, बट जे तुहानू लगता है कि मास्क गिला हो गया या खराब हो गया तो तुसीं इस मास्क नू उतार के 1% सोडियम हाइपोकलोराइड जिहड़ा कि तुसीं अपना बना के रखना है उहदे विच डिस्कार्ड करना है। अपने जदों भी हाथ तुसीं वॉश करदे हो तुसीं अपने घरे सिंपल टॉवल रख के तो उहदे नाल अपने आप नू ड्राई कर सकते हो। उस तो इलावा जिहड़ियां कि गोलियां जिहड़ियां कि तुहाडियां नैचुरल इम्यूनिटी वधांदियां है उहदे विच एक विटामिन सी दी गोली हैगी है, ये दिन तुसीं अपनी 2 या 3 वारी लै सकते हो। विटामिन डी दे सैशे हैगे आ जिहड़े कि हफ्ते च 1 वारी लैणा है। जिंक दीआं टैबलेट्स हैगीआं ये तुसीं सवेरे शाम अपनी इस्तेमाल कर सकते हो। एक ग्लो ते काढ़ा है जिहड़ा कि आयुर्वेदिक वल्लों कहा गया है कि ये तुहाडी बॉडी की नैचुरल इम्यूनिटी वधांदा है। जे किसी नूं शरीर च हड भन्नी हुंदी है या गला दुखदा है या हल्का जिहा बुखार हुंदा है तो अपनी तुसीं क्रोसिन की गोली यूज़ कर सकते हो। जिहड़ा ये तुहानूं नाल एक इन्होंने इलैक्ट्रिक कैटल दित्ती है ये हैगा कि तुसीं अपना जिहड़ा पानी का सेवन है गर्म पानी के नाल अपना पानी वगैरह पीते रहना चाहिए। इस तो इलावा जदों भी तुसीं जिहड़ियां घर च जिहड़ियां साफ सफाई दीआं चीज़ां हैगीआं तुसीं जदों अपने आप नूं कल्ले एक कमरे च रखिआ इहदे नाल अपनी बैटर डाइट रैसट ते हल्की फुल्की एक्सरसाइज नाल करदे रहो। जिहड़ियां भी चीज़ां तुसीं टच करदे हो जिवें तुहाडा टेबल टॉप है तुहाडा मोबाइल है तुहाडे डोर नॉब्स है उहनां नूं या ते 1% सोडियम हाइपोकलोराइट नाल रेगूलर वॉश करो। ये चीज़ां सीगियां जिहड़ियां कि तुसीं अपने आप च चीज़ां दा ध्यान रखना। दूसरी चीज़ एक जिहड़ी मैं पहलां वी बहुत ज़्यादा जरूरी सी कि तुहाडे घर च एक कोई केयर टेकर जरूर होना चाहिए। केयर टेकर का मकसद यह है कि जिहड़ी भी चीज़ की तुहानू लोड़ है कमरे तो बाहरों स्टार्टिंग फ्रॉम जिहड़ा तुहाडा खाण पीन चाह पानी जो भी है तुहानू वो कमरे के बाहर प्रोवाइड कर देन। जे केयर टेकर ने तुहाडे कमरे च आना है तो उन्हें भी मास्क पाउण तो बाद ही अंदर आना है। जे प्रैफरेबली जे किसी ने यूज़ करना नाल अपने हैंड ग्लव्स यूज़ कर सकता है तो ग्लव्स यूज़ करन तो बाद जदों उन्हें कमरे की साफ सफाई करनी है तो उस तो बाद वो ग्लव्स ते मास्क उतार के उन्हें प्रॉपरली कट के डिस्कार्ड करना है तो प्लस उस तो बाद अपने हाथ सोप एंड वाटर दे नाल वॉश करने। जिहड़ियां भी चीज़ां तुहाडियां जिवें मास्क है ग्लव्स है इन्हां नूं तुसीं डबल बैग दे विच पा के सील करके इन्हूं प्रॉपर वेस्ट डिस्पोजल करवाना है। जिहड़ा भी कोई कंपनी है या बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट हैगी है उहदे हिसाब नाल तुहानूं वेस्टेज की डिस्पोज ऑफ करनी चाहिए। इस तो इलावा जिहड़ियां चीज़ां तुहानूं मैं पहलां दसियां जे किसी नूं भी कोई वार्निंग साइन आंदा है तो उन्हें बंदे ने पहलां उस हिसाब नाल हॉस्पिटल दे नाल या डॉक्टर नाल वाकया रख के उन्हां नूं इमीजिएटली इनफॉर्म करो तो अपने आप नूं हॉस्पिटल दे विच शिफ्ट। थैंक यू डॉक्टर साहब, तुसी साडे मुलाजमां लई और पब्लिक लई काफ़ी वधिया गल्लां दसियां। इहदे विच मैं डॉक्टर साहब नाल गल कर रहा सी, इन्हां ने कुछ और मैनू हिदायतां दसी सीगियां।
एक तो तुलसी की जी तुलसी लीव्स है ये सवेरे आप खाली पेट लै सकते हैं, इन्हों का फायदा होंगे। नींबू पानी आप दिन के दो बारी थोड़ा जा कोसे पानी के नींबू पानी जो आप लें वह क्योंकि विटामिन सी का नेचुरल सोर्स है नींबू, ये हो जाता है। जे किसी नूं थोड़ा जा गले दे विच खराश है तो वह एलेक्स कोई एलेक्स लोजोन ना दा कोई अपना कफ सीरप है, वो नॉर्मल कफ सीरप एलेक्स लोजोन वो SOS जे कोई कोई खराश वगैरह है तो वह ले सकते हैं। गारगल्स तुसी नमक पा के कोशिश करो दिन दे विच दो बारी कर सकते हो क्योंकि ये वायरस क्यों डॉक्टर साहब ये गले दे विच रहिंदा है ते बारे इन चीज़ों के नाम काफ़ी फायदा होंगे क्योंकि जो भी नैचुरल चीज़ा है कि तुम अपना साफ सफाई रखते हो तो अपना टैंपरेचर क्योंकि गले जो भी कोसे पानी के नाल टकोर वाला जिमें कह दीदा कि वह कम हो जाता ठीक है। इसी तरीके नाल कोई भी तुहानू कोई और भी चीज़ तरीके की कोई भी प्रॉब्लम आती है तो सब तो पहली गल है कि कोई चीज़ लुकानी नहीं, तुम अपने डॉक्टर्स नाल जरूर सलाह कर लेनी है। स्टेट का हेल्पलाइन नंबर है 104 नंबर, तुसी सीधा 104 नंबर डायल कर दो कि भी मैं इदा पॉजिटिव हाँ होम आइसोलेट हाँ तो मैं यह प्रॉब्लम है, तुहानू कोई ना कोई नियरेस्ट जो डॉक्टर है वो आप कॉन्टैक्ट कर लेंगे। तो जिहड़े तो पुलिस के मरीज हैं उन्होंने तो असं डेली आप अपना डिपार्टमेंट वालों कंट्रोल रूम तो फोन करके ऑफिसर्स लेवल पर असं डील करते हैं। जिहड़े पब्लिक भी है वो पब्लिक नूं भी यह चाहिए कि इस बीमारी नूं लुकान ना छुपा के कोई फायदा नहीं, जे इस नूं विद इन फस्ट 3-4 डेज ये बीमारी का पता लग जाए एंड प्रॉपरली आइसोलेट होकर बंदा अपना ट्रीटमेंट इम्यूनिटी बूस्ट कर ले तो उसनों मेरे हिसाब नाल और काफ़ी हद तक इस बीमारी तो बिल्कुल मुक्त असी अपने आप नूं और अपने समाज नूं कर सकते हैं। तो डॉक्टर साहब का जो वधिया तरीके नाल तुसीं साडे मुलाजमां लई ये सानू पैकेज बनवाया है कि डॉक्टर साहब के गाइडेंस के असी बना के रखी है ये तो बहुत बहुत थैंक्स डॉक्टर साहब एंड असं तुम्हें काम करते रहेंगे ठीक है।